अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है। आज हमारे पास है ये GMC। आपको मैं दिखाता हूँ इसमें जो मसला आ रहा है। फ्रंट साइड से पहले आपको दिखा दूँ GMC भी। सो गाइस, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और मसला ये आ रहा है कि गाड़ी खड़ी थी और खड़े खड़े ही उसके बाद से काफ़ी टाइम कभी स्टार्ट हो रही थी, कभी स्टार्ट नहीं होती। तो ये देखें, सेल्फ ले रही है, क्रैंक कर रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। क्रैंक करती है लेकिन स्टार्ट नहीं होती। तो मैं बताता हूँ, मैंने इसको उसके अंदर लगाया और इसकी हेल्थ रिपोर्ट ली है और रिपोर्ट आपके साथ शेयर करते हैं। आपको मैं रिपोर्ट दिखाता हूँ कि इसके अंदर मसला क्या आ रहा है। तो ये इसकी रिपोर्ट है। इसके अंदर ये कोड आ रहा है, लॉस्ट कम्युनिकेशन विद द फ्यूल पम्प कंट्रोल मॉड्यूल। सो गाइस, सब कुछ चेक किया है मैंने, फ्यूल का पाइप उतार के चेक किया है तो फ्यूल इसके अंदर नहीं आ रहा। आज बाहर आपको दिखाता हूँ इसके अंदर मसला क्या आ रहा है। सो गाइस, ये आ गया फ्रंट साइड। ये इसका फ्यूल का पाइप लगा हुआ है, ये मैंने उतार के चेक किया है, इसके अंदर फ्यूल नहीं आ रहा। तो अक्सर जो नॉर्मल गाड़ियाँ होती हैं उनमें क्या करते हैं लोग, क्योंकि ये तो GMC है, इसमें मुकम्मल सब कुछ ही डिफरेंट है। तो अभी हम चेक कराता हूँ मैं आपको जो मसला आ रहा है। ये आपने क्या करना है, सबसे पहले इसका फ्यूज़ बॉक्स खोलना है। सिंपल तरीका है, बिल्कुल सिंपल तरीका है। ये फ्यूज़ फ्रंट वाला आपने बॉक्स खोलना है और इसके अंदर ये फ्यूज़ लगा हुआ है। आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, 21 नंबर FSCM 20 एम्पेयर, ठीक है। ये वाला 21 नंबर फ्यूज़ है, FSCM 20 एम्पेयर, ठीक है। 21 नंबर फ्यूज़ हमने चेक करना है, 21 नंबर। तो 21 नंबर की लोकेशन ये आ रही है, ये आप देख रहे हैं 21 नंबर की लोकेशन है। और ये दो डायग्रामें दी हुई हैं, एक पेट्रोल की दी हुई है और एक डीजल की दी हुई है, ठीक है। अभी मैं आपको फ्यूज़ चेक कराता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ से ही चेक करते हैं कि इसके अंदर मसला वाकई ये आ रहा है। तो ये लगा हुआ है फ्यूज़ येलो कलर का, ये 20 एम्पेयर का। इसको निकालते हैं। सो गाइस, ये फ्यूज़ आ गया बाहर। अब मज़े की बात आपको बताऊं तो ये फ्यूज़, एक मिनट आपको मैं चेक करके बताता हूँ। ये फ्यूज़ बिल्कुल ठीक है। फ्यूज़ अगर आपको दिखाया जाए जूम करके, फ्यूज़ बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन क्या है कि इसके नीचे रास आ गई है, रास डस्ट और कार्बन आ जाता है, जिसकी वजह से ये मसला हो जाता है। ये ज़्यादातर GMC, उसके अलावा शेवर लाइट में बहुत मसला आता है। हम चेंज करते हैं इसका फ्यूज़। तो ये पुराना फ्यूज़ हम नहीं डालेंगे, हमारे पास नया फ्यूज़ है 20 एम्पेयर का। ये फ्यूज़ नया हमने, ये फ्यूज़ है 20 एम्पेयर का, ये डालते हैं। ये 20 एम्पेयर का हमने फ्यूज़ डाला है और अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। सो गाइस, हम इसको करते हैं स्टार्ट। इसमें बहुत सिंपल सा इशू है, लेकिन अक्सर लोग सोचते हैं इसके अंदर मसला क्या आ रहा है। सो गाइस, गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। सो गाइस, हमारी हर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। इंशाल्लाह मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।